हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आलोक टॉक। दोस्तों, आज हम अरवल ज़िला का कार्यपालक सहायक का कुछ नोटिस आया हुआ है, उसको आज हम देखेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने अरवल ज़िला का ऑफिशियल वेबसाइट खोला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, नोटिस रिगार्डिंग एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट, डेट ऑफ 4 फरवरी, रिशीड्यूल्ड ऑन 11/2/2019, यानी रिशीड्यूल्ड हुआ है 4 फरवरी वाला जो भी है टाइपिंग टेस्ट का। आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसको हमने PDF यहाँ से डाउनलोड कर लिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, संविदा आधारित कार्यपालक सहायक नियोजन हेतु लिखित परीक्षा सफल अभ्यर्थियों को कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट हिंदी अंग्रेजी MS एक्सेल MS वर्ड पावर पॉइंट। परीक्षा दिनांक 4 फरवरी से 9 फरवरी तक तिथि एवं पालीवार निर्धारित किया गया था। दिनांक 4 फरवरी को विपक्षी दलों द्वारा बिहार बंद के आह्वान के कारण 4 फरवरी को होने वाली कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट अब 11 फरवरी सोमवार को पूर्व निर्धारित समय अनुसार होगी। यानी जो दिनांक 5 फरवरी से 9 फरवरी को होने वाली परीक्षा जो होने वाली है वो अपने निर्धारित समय से चलेगी। मतलब कि जो पहले से 5 फरवरी से जो चल रहा है वो चलेगा, बस 4 फरवरी का जो है वही उसी को डेट आगे बढ़ाया गया है। ये नोटिस 4 फरवरी को आ गया था, हमने नोटिस नहीं किया, इसलिए सूचना थोड़ी लेट से आप लोगों को मिल रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। वीडियो में आज इतना ही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।